Okay, good morning to all of you and welcome back. And you must have already seen some change. And the change is that there's a new board. Chalo, theek hai. So that's one change. I mean, the other change is that you must have seen that in the group I have given a result card kind of a thing. So Rishabh Jain is immediately message. Arey sir, naya board lag raha hai. Bilkul sahi pakda hai. Naya board hai. Aur naya board lagaya hai maine. Aur ki uspe na do board mein bada dikkat ho raha tha. Waise naya board bhi bahut acha quality mein mila nahi hai. Jo mila market mein koi le liya. Kya kare? Theek hai na? But usme dikkat ye hota tha ki ek se dusra karo, ye karo, ek pe chalk, ek pe marker. Abhi filhal marker hai. Board bahut acha nahi mila, but kaam chalao to hai hi. Acha, in the meanwhile, I would like to also point out, and that is ध्यान रखना मैंने ग्रुप में जो है रिजल्ट कार्ड टाइप का दिया हुआ उसमें देखना तुमको मिलेगा क्वेश्चन वाइज तुमने क्या किया और नहीं किया बेस्ड ऑन दैट ठीक है ना तो सबसे ऊपर देखना उसमें आंसर चॉइस लिखा हुआ है सबसे ऊपर वाले लाइन पे देखना आंसर चॉइस लिखा हुआ है और उसमें 12th क्वेश्चन में मार्क्स उन्हीं को मिलेगा जो कि एरर या रॉन्ग क्वेश्चन या कुछ लिखा है बहुत कम लोगों ने किया ऐसे और इसके अलावा जो है इसके अलावा इसमें क्वेश्चन आया हुआ है एंड दैट इज ये ब्लू बॉक्स और वो सब क्या मैं समझा रहा हूँ ठीक है ना पहले ना मुझे आपने तो की बोर्ड कहाँ तक है चलो ये यहाँ तक हो गया ऊपर नीचे तो आई थिंक इट्स ओके मैं थोड़ा सा बता देता हूँ इसमें क्या उसका नोटेशन है ग्रीन Green means correct, red means wrong. Wrong is not the right word, incorrect. blue means not attempted or some kind of a thing. Or in 12th question, the meaning of blue is that you might have attempted, but the correct way to attempt was to write incorrect question. So if anything else was done, that is also blue. So that's the convention. ठीक है ना? So based on that, not right now, अभी नहीं, but later on, जैसे class खत्म हो जाएंगे सारे classes, तीनों classes खत्म हो जाएंगे, तो उसके बाद एक बार evaluate कर लेना, और अगर कोई mistakes है, तो मुझे question number wise point out कर दे, कि मैंने C mark किया था लेकिन आपने उसको सही किया गलत किया जो भी किया व्हाटएवर इट हैज बीन डन तो उसके बेसिस पे फिर हम जो है उसको चेक करके दोबारा रीचेक करके करेक्ट करें ठीक है ना जस्ट से Twelve, 15, and 29, I had written incorrect. Anshu is saying that yet I have not been given marks. But 12 वाले के तो मिलेगा, but incorrect तो और कोई भी नहीं था ना. Incorrect तो एक ही था ना. बाकियों में तो choices का हेरा फेरी था, है ना? वो incorrect तो नहीं था. Okay, Dev has asked ये कौन से जगह? ये वही जगह है. कभी मैं थोड़ा और zoom out करके दिखा दूँगा कि वही room है. इट इज जस्ट दैट पहले एक पर्टिकुलर वॉल पे हमने दो बोर्ड्स को लगाया था दूसरे वॉल पे एक बोर्ड पे लगाया था नया बोर्ड चलो आई थिंक लेट्स स्टार्ट अभी व्हाटएवर वी हैव डन इन द लास्ट क्लास लेट्स कंटिन्यू फ्रॉम दैट लास्ट क्लास में हम लोग आई थिंक शायद वो रेन अम्ब्रेला वगैरह इनफैक्ट लास्ट क्लास में तो डाउट आउट भी हुआ था
और रेन अम्ब्रेला वगैरह भी स्टार्ट हुआ था. तो मैं एक क्वेश्चन देना चाहूंगा बेस्ड ऑन रेन अम्ब्रेला, एंड दैट इज लाइक दिस. सपोज अ पर्सन is running but running with a speed which is increasing. Okay? So the velocity of the person is supposed given by 4t². Okay? And rain is falling at a standard velocity of suppose 10 meter per second and with an angle of suppose 37 degrees. That remains the same. There is no change in that. So 37 degrees is the angle, 10 meter per second is the speed, and this person is running with a speed of 4t². ये font visible है सबको जो लोग mobile पे देख रहे हैं और should I write a little bigger or is it okay? Should I write it a little bigger or is it so? Is it okay? थोड़ा सा बड़ा कर दो बस. Okay. Good. चलो ठीक है, I will increase that. So like V is equal to what ना 4t², ठीक है? तो ये हो गया 10 meter per second. और ये हो गया जो है आई थिंक दिस इज ओके 4t², ठीक है ना. क्रिशा लास्ट, क्या आपने नया बोर्ड मंगवाया? बिल्कुल, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था, बट तुमने लेट ज्वाइन किया इसलिए तुमको नहीं पता चला होगा. तो अंश से और यहाँ फिटजी वालों से एक भी नहीं मंगाया जा रहा है. आई डोंट नो टॉक अबाउट बोर्ड और व्हाट. ये बोर्ड बड़े मुश्किल से मिला है, बहुत जुगाड़ लगा के मिला, ऐसे नहीं मिला, ठीक है. बट चलो एनीवे, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी, फॉरगेट अबाउट दैट. अब क्वेश्चन क्या है सब, क्वेश्चन इज फाइंड एंगुलर स्पीड ऑफ अम्ब्रेला. सो द फर्स्ट थिंग, मैं भूल गया थोड़ा और बड़ा लिखना. फर्स्ट थिंग इज दैट एंगुलर स्पीड क्या होता है ना. तो देखो मान लो कोई एक ऑब्जेक्ट ले लेता हूं मैं, जैसे ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना. अब ये ऑब्जेक्ट ऐसे है, थोड़ी देर बाद ऐसे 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 टिक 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 कर रहा है मान. तो वी विल बी टॉकिंग अबाउट सर्कुलर मोशन इन मच मोर डिटेल्स लेटर, वो एक अलग कहानी है. इन द मीनवाइल वी कैन इंट्रोड्यूस आवरसेल्फ टू द कांसेप्ट एंगुलर स्पीड. एंगुलर स्पीड का जो सिंबल है वो है ऑब्जेक्ट, ठीक है. सो दिस इज कॉल्ड एज एंगुलर स्पीड. वेलोसिटी भी है, एंगुलर वेलोसिटी भी कंसेप्ट होता है. वेलोसिटी वेक्टर हो गया और एंगुलर स्पीड इज जस्ट अ स्केलर क्वांटिटी, यानी उसमें से मैग्नीट्यूड बताना है, डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं. तो मैंने एंगुलर स्पीड पूछा. एंगुलर स्पीड ओमेगा क्या होता है? जस्ट लाइक स्पीड क्या होता है? डिस्टेंस बाय टाइम. तो ये हो जाता है एंगल बाय टाइम, बट दैट इज इन यूनिफॉर्म, ठीक है ना. अगर यूनिफॉर्म है तो ऐसे ही हो. So obviously we'll ask a general expression, है ना? So in general, omega is defined as d theta by dt. ठीक है? That is the angular speed. Fine. Go ahead. Find out the omega. This called is angular speed. ये वाला. अरियंत has asked कि मैन को रेन कैसे दिख रही है ना. देखो यही तो सवाल है. रेन इज फॉलिंग एट एन एंगल ऑफ 37 डिग्री 10 मीटर पर सेकेंड. ये दिया हुआ है क्वेश्चन में, दिया हुआ, ठीक है ना. ये एंगल दिया हुआ है 37 डिग्री, ठीक है. और तुमको एंगुलर स्पीड निकालना है और ये वेरी कर सकता है, ठीक है ना. जैसे अम्ब्रेला है, अगर मान लो मेरा वेलोसिटी कांस्टेंट होगा और बारिश का भी कांस्टेंट है तो रिलेटिव वेलोसिटी भी कांस्टेंट होगा,
इन दैट केस क्या होगा, मैं कॉन्स्टेंट एंगल पे अम्ब्रेला को रखूंगा, ऐसे रखूंगा ऐसे रखूंगा ऐसे रखूंगा, ये सब तो मैथमेटिक्स होता है, वो हम कैलकुलेट भी कर सकते हैं और इस टाइप के हमने क्वेश्चन काफी सारे कर भी रखे। आई होप दैट्स ओके। इसके बाद देखो क्या है, इसके बाद देखो क्या कि अब मैं सपोज वेलोसिटी को बढ़ाता जा रहा हूं, ठीक है, सो द वेलोसिटी इज गिवन बाय सपोज 4t2। तो अगर वेलोसिटी चेंज होता जा रहा है तो रिलेटिव वेलोसिटी भी चेंज होगा, तो जिस एंगल पे अम्ब्रेला को रखना पड़ेगा बारिश से बचने के लिए वो भी कुछ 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 जो है बदलता जाएगा। तो अगर मान लो अम्ब्रेला का एंगल बदलता जा रहा है ना, इन दैट केस क्या होगा, कुछ ना कुछ एंगुलर वेलोसिटी भी होगा। दैट इज व्हाट द क्वेश्चन इज आस्क, फाइंड आउट द एंगुलर वेलोसिटी। ठीक है, गो अहेड, चल अभी और कोई क्वेश्चन तो नहीं दिख रहा है मुझे। सर थीटा क्या है, थीटा से एंगल, क्वेश्चन इज ओमेगा इज डी थीटा बाय डीटी, तो थीटा इज व्हाट द एंगल। देखो लीनियर स्पीड क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। एंगुलर स्पीड क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। अब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का हिसाब क्या होता है, इट इज जस्ट द एंगल कवर्ड, दैट इज द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। ठीक है ना, तो कोई अलग कुछ नहीं है, सिमिलर है। और देखना जब मैं टॉपिक को और डिटेल में बताऊंगा सर्कुलर मोशन, यू विल रियलाइज करें ये तो काफी हद तक सिमिलर है। चलो तो जब हम डिटेल में बात करें तब तो अलग कहानी है, बट अभी फिलहाल तो डिटेल में बात नहीं कर रहे हैं, अभी तो फिलहाल सिंपल बात कर रहे हैं। तो थीटा एंगल हो गया, डी थीटा डीटी हो गया एंगुलर वेलोसिटी, एंड देन लेट्स प्रोसीड। ओके, एक आंसर आ चुका है, दैट इज अंश सेड कि थीटा इज इक्वल टू 16/25 प्लस 44 प्लस 12t2। ओके, एक और आंसर आ गया अरियंत का, दैट इज -64t/64 प्लस 6 प्लस 40 का स्क्वायर एंगुलर स्पीड। ओके, देखते हैं, ठीक है, चलो एक काम करते हैं, लेट्स यूज आवर यू नो जनरल टेक्निक दैट वी यूज, एंड दैट इज लेट्स फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट द रिलेटिव वेलोसिटी। सो एज यूजुअल बी आर क्या है, तो ये जो टैन है इसके कंपोनेंट्स होंगे, है ना, ये 37 डिग्री है, -6i -8j, ये हो गया रेन का कॉम्पोनेंट, -6i -8j। ओके, अब परसेंट का क्या है, परसेंट का तो वेरिएबल है, 4t2i का, 4t2i का, देयरफॉर v रिलेटिव क्या होगा, मैं दोनों को माइनस करूंगा, तो माइनस ऑफ 6 प्लस 4t2, है ना, -8j का, so these will be the this will be the relative velocity as seen by the person, I mean when the rain is being seen by the person, ठीक है, ये relative velocity है। तो इससे क्या होगा, अगर मैं इसको chalk out करूंगा इन फॉर्म ऑफ ड्रॉइंग, ये जगह 8 और ये हो गया वेरिएबल, तो 6 प्लस 4t2, तो यानी जो थीटा बनेगा, ये देखो ये थीटा है, है ना, तो थीटा हो गया इस तरीके से, दैट टैन थीटा इज इक्वल टू 6 प्लस 4t2 बाय 8, ये हो गया टैन थीटा। आई एम ऑफ कोर्स टेकिंग थीटा विद रिस्पेक्ट टू द वर्टिकल, तो कोई दिक्कत नहीं होती, इट्स ओके, मेरी टैन थीटा इज 6 प्लस 4t2 अपॉन 8, ठीक है, तो ये आ गया। यानी अब मैं एक काम करता हूं, दोनों तरफ डिफरेंशिएट करता हूं विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है, तो ये हो जाएगा 6 स्क्वायर थीटा इनटू डी थीटा बाय डीटी, और डी थीटा बाय डीटी इज द एंगुलर वेलोसिटी, ध्यान रखना, इज इक्वल टू, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ये तो खत्म हो जाएगा, 4/8 होता है, कट 2t आ गया, यानी क्या आ गया, 2t/8, क्या, चलो छोड़ो 2t/8 क्या लिखना, तो मैं इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो ये आ जाएगा 3/4 प्लस 1/2t2, तो t स्क्वायर का 2t होगा, तो 1/2 वाला मामला खत्म हो गया, दैट इज इक्वल टू t, सो देयरफॉर d थीटा dt व्हिच इज द ओमेगा इन दिस केस विल बी इक्वल टू t अपॉन 6 स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब tan थीटा तो मुझे मालूम है, तो 6 स्क्वायर थीटा कैसे आएगा, तो 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा, तो देयरफॉर ओमेगा विल बी इक्वल टू
टी अपॉन, ठीक है, sec square theta बोलते क्या होगा, 1 plus tan square theta, यानी 1 plus, इसको थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई कर लिया जाए, है ना, आई थिंक द 3 plus 2t square, 3 plus 2t square by 4 का होल, बाकी अपने आप सिंप्लीफाई कर, ठीक है, आई होप इट्स विजिबल। अगर लैपटॉप से देख रहे हो तब तो फॉन्ट ठीक है, अदरवाइज हो सकता है थोड़ा फॉन्ट का इश्यू, आई डोंट नो, ठीक है, इसको मैं फिर यहाँ पे कैरी ओवर कर लेता हूँ, तो देयरफॉर ओमेगा विल बी इक्वल टू ये 16 आ जाएगा, 16 टी बाय इधर आ गया 16 प्लस 9 25 प्लस 12 टी स्क्वायर प्लस 4 टी 4, so that is the angular velocity of the इसमें एक और क्वेश्चन आया हुआ भाई पार्ट वन से, दैट इज क्या हम इसमें दो केस नहीं निकालेंगे ना, देखो अगर मान लो दो केस पता है कब होता है, जब थीटा दिया हुआ है ना, और तुमको निकालना है कि वो कैसे कैसे दौड़ सकता है, तो इन दैट केस हमें ये भी देखना पड़ता है कहीं ऐसे तो नहीं दौड़ रहा, कहीं ऐसे तो नहीं दौड़ रहा, लेकिन यहाँ पे दौड़ने का तरीका दिया हुआ है, हमें थीटा निकालना, तो दौड़ने का तरीका ऑलरेडी दिया हुआ है, the arrow is already indicating that this person is moving in this direction, yani ye jo 40 square hai ye wo ho gaya fixed, ho gaya fixed in the sense ki fixed in terms of direction, to yahan pe fir direction ka hera fer hum nahi karenge, theek hai na, that's how it is, to theta diya hua hai, velocity unknown hai, so then I don't know in which direction it is moving or the person is moving, so then there is a possibility of two answers, but yahan to diya hi hua hai ki already moving in this direction, theek hai na, to yahan pe एक आंसर है, वो अलग बात है कि वो आंसर समय के साथ वेरी करे, क्यों, तो देखो ना विद टाइम इट इज गोइंग टू वेरी, है ना, सो दैट्स द केस है, ओके, सो मच सेव की एक और इस टाइप के क्वेश्चन दे दो, चलो ठीक है मैं देता हूँ, बट उसके पहले मैं चाहता हूँ कि जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किया था, लास्ट क्लास में क्वेश्चन किया था लास्ट वाला क्वेश्चन, उस टाइप का बल्कि एक और हम करें, है ना, कि जिसमें अम्ब्रेला थोड़ा उत्पटांग सा रह सकता, तो दैट कुड बी बेटर थिंग, ये भी कर सकते हैं, बट ये तो सिमिलर हो गया, बस एंगल निकालना है, डिफरेंशिएट करना है, आंसर आ, तो इसमें कोई ज्यादा वैरायटी नहीं है, बट उसमें एटलीस्ट एक विजुअलाइजेशन था, एनी क्वेश्चन फ्रॉम दिस, एनीबॉडी, और कोई क्वेश्चन है किसी का, आई थिंक इसका आंसर शायद श्रेयसी के सही थे और थोड़े थोड़े से मिस हो गए, आई थिंक आदित्य के भी सही ही थे, हाँ आदित्य के भी सही था, अच्छा कई होने का फॉर्मेट बदले हैं, है ना, अंश अरियंत सही दे रहे, ठीक अरियंत सेड दैट इसमें दो केस क्यों नहीं लेंगे, दो के देखो दो केस का मतलब क्या है ना, कि देखो अगर थीटा दिया हुआ है और वेलोसिटी निकालना है तो दो केस हो सकता है, कि वेलोसिटी इधर भी हो सकता है, वेलोसिटी इधर भी हो सकता है ना, जब यहां पे वेलोसिटी ऑलरेडी कंफर्म कर दिया ना, सपोज अच्छा कह दिया कि नहीं ये पर्सन ना इतना स्पीड से चल रहा, फिर प्रॉब्लम है, क्यों, कि स्पीड इधर भी हो सकता है, स्पीड इधर भी हो सकता है, तो दो केस हो, बट यहां पे कह दिया है कि इसका जो वेलोसिटी है इस डायरेक्शन में, देखो एरो भी दे दिया दैट द पर्सन इज रनिंग इन दिस डायरेक्शन, तो यानी एक ही केस में कन्वर्ट हो गया, अगर स्पीड दिया होता तो देन आई एम नॉट श्योर, देन तो पर्सन इधर भी जा सकता है, पर्सन इधर भी जा सकता है, तो फिर मुझे एक बार प्लस लेना पड़ेगा, एक बार ये वाला और एक बार फिर मैं माइनस लूंगा, तो इन दैट केस वीपी को मैं दो तरीके से लिखूंगा, प्लस 40 स्क्वायर आई क्या और माइनस 40 स्क्वायर आई क्या, एंड अकॉर्डिंगली दो बार सॉल्व करूंगा, तो थोड़े थोड़े अंतर होंगे, देखना यहाँ पे तो ज्यादा कुछ नहीं होगा, तो थोड़ा सा ये इधर चेंज हो जाएगा हल्का सा, तो थोड़े थोड़े अंतर आ जाएंगे, तो वो चीज यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट हो जाता, बट इस केस में ऐसे कोई प्रोविजन दिया ही नहीं क्वेश्चन में, दिया हुआ कि पर्सन इज रनिंग इन दिस केस इन दिस डायरेक्शन, एक ही केस में बदल गया, फिर दैट्स व्हाई आई एम नॉट टेकिंग टू केसेस, ठीक है ना, बिकॉज़ क्वेश्चन आया हुआ अरिंद के, दैट इज दो केस क्यों नहीं लेंगे, जैसे सोम ने पहले बोला कि क्या हम दो केस लेंगे, तो दैट इज अ क्वेश्चन, नाउ ही इज आल्सो आस्किंग द सेम क्वेश्चन, आई हैव आंसर्ड इट, आई होप बाय नाउ, तो लेट्स मूव ऑन, बस एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं, देन वी विल क्लोज दिस टॉपिक नॉट फॉरएवर, क्वेश्चन का तो कोई एंड नहीं होता,
let's move on. Suppose I say that the orientation badal deta hu main. Suppose I say that a person, ये काम करो, आज क्वेश्चन का थोड़ा स्टाइल बदलते हैं। बारिश होता है तो ऊपर से नीचे गिरता है, बट मान लो मेरे पास एक होस पाइप है और मैं उस होस पाइप से ऐसे पकड़ रखा तो पानी ऊपर जा, और मान लो कोई छत पे कोई है या जो भी है कोई स्लोप पे है, कोई नीचे आ रहा है ऊपर जा रहा है, समझ गए? देन व्हाट शुड बी द ओरिएंटेशन ऑफ द अम्ब्रेला? तो क्वेश्चन कंटिन्यू किया जाता है। तो लेट अस से ये रेन है ना, ये हो गया बारिश हो गया, so this time the water jet, so more like a water jet, I mean not rain exactly, and let's say वही 15 meter per second और angle दे देता हूँ 37 degree, ठीक है ना? The angle 37 degree, 15 meter per second, okay, 15 meter per second, 37 degree water jet, और एक person ऐसे incline plane पे गाड़ी पे जा रहा है, ठीक है ना? तो वो भी मान लो कुछ 37 डिग्री पे है और यू नो व्हाटएवर साइकिल व्हीकल से जा रहा है, जो भी ले लो अपने आप ले लो, है ना? तो इस तरीके से कुछ व्हाटएवर पर्सन इज सिटिंग एंड ड्राइविंग व्हाटएवर, ठीक है ना? और एक हाथ में अम्ब्रेला भी रख, तो अम्ब्रेला को कैसे ओरिएंटेशन में रखना पड़ेगा? सो अम्ब्रेला ही क्वेश्चन मार्क, अम्ब्रेला इज द क्वेश्चन मार्क। मैं डेटा दे देता हूँ, दिस पर्सन इज ड्राइविंग इन दिस विद द स्पीड ऑफ सपोज 25 मीटर पर सेकेंड, गो अहेड, ठीक है? तो ये क्वेश्चन मार्क है कि अम्ब्रेला को कैसे रखा जाए, है ना? ऐसे रखे, ऐसे रखे, ऐसे रखे, आई डोंट नो, तो वो तो सॉल्व करके निकले। तो इस बार बारिश के जगह एक वाटर जेट की बात चल रही है, जब वो होस पाइप से कोई पानी फेंक रहा है, ठीक है ना? कुछ थोड़ा बदल दिया गया, हार्डली मैटर सर, गो अहेड। भी रिफ्लेक्शन का प्रॉब्लम है। ये वही 37 डिग्री है, ओके okay, एक आंसर आ चुका है, दैट इज बाय आर्यन। मैं अभी चेक करूंगा, इसके पहले मैं देख लूंगा अटेंडेंस का सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है, हाउ इट वर्क्स। Some answers have started coming up. अभी दो जने ने, तीन जने ने, चार जने ने आंसर दे दिया, चलो गुड।
take a little time to get the attendance because I used to feed karna padega. I used to. चल अभी पूरा तो हो नहीं पाएगा तो इसलिए मैं अभी एक नया सॉफ्टवेयर आया है और उसमें बोल रहे हैं कि अटेंडेंस रखना उसमें थोड़ा सा इनिशियली फीड इन करना पड़ता है. तो लेट्स स्टार्ट डूइंग इट. व्हाट इज दिस वी रेम? तो ये 15 हो गया, तो ये हो गया उसके कंपोनेंट्स, है ना. तो ये हो जाएगा जो है 3/5 = 9 m/s और ये हो गया जो है 12 m/s. Similarly, ये जो 25 है ना, इसके भी कॉम्पोनेंट्स आएंगे. Maybe let me draw the components. 25 के जो कॉम्पोनेंट्स होंगे, एक तो ये हो जाएगा, है ना, 37 डिग्री है, ये हो गया 20 और ये हो गया जो है तुम्हारा 15, 20, 12 और 9. तो ये हो गया चार कॉम्पोनेंट्स, ठीक है. तो लेट मी राइट क्विकली देन. V rain हो गया इक्वल टू -9 i cap + 12 j cap और v person हो गया 20 i cap + 15 j cap. तो अगर मैं v relative देखता हूँ तो that is what the entire umbrella concept is based on. ठीक है, और भी कई सारे आंसर आ चुके हैं, मोरले सबके आंसर सेम ही आ रहे हैं and that is -29 i cap, ठीक है, और minus EJ का. तो यानी बेसिकली हो गया ये वाला 29 और 3, ठीक है. तो यानी बेसिकली क्या होगा, द अम्ब्रेला को उसको रखना पड़ेगा ऐसे. सो द इंटरेस्टिंग थिंग दैट इज हैपनिंग इज दैट though the water is falling like this or other water is moving like this, par usse bachne ke liye umbrella mujhe aise rakhna chahiye kaide se, kyunki bhai pani to niche se aa raha hai to mujhe aise rakhna chahiye, but aise nahi ho raha, pani niche se aa raha hai, yet usse bachne ke liye mujhe aise rakhna padega, that is the point. To yani ye ho gaya with respect to the vertical, theek hai na. Kitna angle aa raha hai, tan inverse of 29/3, ठीक है ना. tan inverse of, अगर इसको theta मानते हैं, theta will be tan inverse of 29/3. That's the answer. तो सोम ने भी दो आंसर दिए हैं, ठीक है. कई लोगों ने इसको describe भी किए हैं 29/3 वेस्ट ऑफ नॉर्थ एक्सेट्रा एक्सेट्रा करके डिस्क्राइब किया. तो चलो ठीक है, डिस्क्रिप्शन तो ओके है, इतना जरूरी नहीं था. आई थिंक द फिगर दैट आई ड्रॉन इज गुड एनफ. और अगर ओरिएंटेशन जानना ही चाहते हो तो दैट इज क्या होगा, इट्स इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, द अम्ब्रेला विल बी केप्ट इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है ना. इट्स लाइक दैट, फाइन, जस्ट हैव इट. अगर उसको नॉर्थ और वगैरह ये सब बताना चाहोगे इन दैट केस बताना पड़ेगा ईस्ट ऑफ नॉर्थ. मैं अगर अम्ब्रेला के जो टिप है उसको अगर डायरेक्शन मानता हूं, तो ये अगर अम्ब्रेला का डायरेक्शन मानता हूं तो दैट केस क्या होगा, ये एंगल होगा, ये दिस इज द थीटा, दिस इज द थीटा, ठीक है ना. तो क्या हो गया, टैन इनवर्स ऑफ 23 ईस्ट ऑफ नॉर्थ, नॉर्थ से स्टार्ट किया ईस्ट के तरफ गया तो ईस्ट ऑफ नॉर्थ हो गया, ठीक है ना. तो ईस्ट ऑफ नॉर्थ टैन इनवर्स ऑफ 29/3 ईस्ट ऑफ नॉर्थ. हाँ, कई लोगों ने और भी तरीके से डिस्क्राइब किया, जैसे यशु ने डिस्क्राइब किया tan inverse 29/3 वर्टिकल डाउन टू द लेफ्ट में. वेल, लेफ्ट में बोलने से दिक्कत हो जाता है क्योंकि अगर मैं ऐसे डायरेक्शन मानता हूँ तो लेफ्ट मींस दिस डायरेक्शन, राइट मींस दिस डायरेक्शन, सो दैट्स द वे. तो मे बी लेफ्ट को राइट कर दो. तो देयर आर डिफरेंट वेज ऑफ डिस्क्राइबिंग, आई मीन इट्स अप टू यू. मेन इशू वाज व्हाट शुड बी द एंगल, बस एंगल ही पूछा था, तो ओरिएंटेशन पूछा नहीं था. तो आई थिंक इवन दिस आंसर इज गुड एनफ, फिलहाल के लिए तो इतना ही आंसर भी हमारे लिए काफी है, ठीक है.
चलो आई थिंक लेट्स पुट अ कर्टन टू दैट. सो दैट्स द एंड ऑफ द डिस्कशन ऑन यू नो योर लीन अम्ब्रेला. ठीक है, आई थिंक दैट वाज गुड इनफ. अब एक काम करते हैं, ग्राफ हमने जो ड्रॉ किया था वो था दो टाइप. एक था जनरल ग्राफ कि अगर एक्सेलरेशन हो रहा है तो बताओ क्या होगा, इनिशियल वेलोसिटी नेगेटिव है तो बताओ क्या होगा, और एक्सेलरेशन पॉजिटिव है तो क्या होगा. वी ड्रू दिस काइंड ऑफ अ ग्राफ. सो दोस आर जनरल इंट्रोडक्टरी ग्राफ्स बेस्ड ऑन डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोशन. फिर हमने ड्रॉ किया था पर्टिकुलर बाउंसिंग बॉल. उसमें हमने दो एग्जाम्पल किया, बाउंसिंग बॉल आइडियल केस और फिर बाउंसिंग बॉल नॉन आइडियल केस, जिसमें मान लो एनर्जी लॉस भी होता है. आज मैं एक आध ग्राफ दे देता हूँ, सो दैट वी आर गोइंग बैक टू ग्राफ. हमें थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे. एक आध ग्राफ दे देता हूँ और उसके बेसिस पे जो है हम लोग कुछ एक दो क्वेश्चन सॉल्व करें. ठीक है, सो द ग्राफ इज लाइक दिस. सपोज ये वीटी ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है ना, तो ये दिया हुआ है सपोज 20 मीटर पर सेकेंड, ये दिया हुआ है जो है मान लो 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये दिया हुआ है सपोज 10 मीटर पर सेकेंड, राइट, ये दिया हुआ है सपोज 10 सेकेंड, ठीक है, और ये दिया हुआ है सपोज 22 सेकेंड. ये डेटा दिया हुआ 10 सेकेंड, 22 सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड, 50 मीटर पर सेकेंड और माइनस 10 मीटर पर सेकेंड. तो क्वेश्चन इज फाइंड द एवरेज स्पीड, दैट्स द क्वेश्चन. हाँ हाँ देखो, क्वेश्चन इज फाइंड द एवरेज स्पीड. फाइंड आउट दी एवरेज स्पीड. ठीक है, तब तक मैं थोड़ा सा अटेंडेंस का और काम कर लेता हूँ. आज थोड़ा टाइम लगेगा अटेंडेंस वाले सॉफ्टवेयर में. ओके, ऑलरेडी आंसर आने शुरू हो गए.
चलो ठीक है, आई थिंक लगभग तो अपने सबने आंसर दे दिया, मैं बस दूसरा और एंट्री कर लेता हूँ। पहले दिन ही थोड़ा टाइम लगेगा इसमें, अदरवाइज तो जल्दी हो जाएगा। तो लेट्स क्विकली सॉल्व ऑन इट। पहली बात तो यहाँ पे थोड़ा सा सिमिलर ट्राइंगल लगाना पड़ेगा, दैट आई विल डू। अच्छा इसमें लेकिन बहुत वैरायटी ऑफ आंसर्स आया है, वैसे कुछ लोगों ने उसको सिंपलीफाई करके दिया है तो हो सकता है कि इस वजह से वैरायटी हो रहा है। वेल अर्नव इज आस्किंग दैट जो बाउंसिंग बॉल थे उसमें हमने एक्स वाले ग्राफ्स नहीं किए थे, ठीक है। एक्चुअली देखो मैंने अगर याद होगा शुरू शुरू में मैं एक्स वाले ग्राफ को काफी इंपॉर्टेंस दे रहा था, फिर धीरे धीरे देखा होगा कि एक्स वाले ग्राफ्स का इंपॉर्टेंस मैंने थोड़ा सा कम कर दिया। उसके पीछे रीजन था कि एक्स वाले ग्राफ में कुछ भी नया नहीं है। आई विल रिपीट, एक्स वाले ग्राफ में कुछ भी नया नहीं है, इनफैक्ट उसमें कुछ नया बनाना भी नहीं है, नया सोचना भी। क्या करना है, एस वाला ग्राफ बना लो। जैसे तुमको सपोज बोल रहे हैं एक्स टी बनाओ, एक्स टी बनाओ सपोज मैं कहता हूं, और सपोज तुम्हारा जो एस टी का ग्राफ है वो है सपोज ऐसे, सपोज ऐसे ये एस टी ग्राफ है सपोज, और मैं तुमसे पूछ रहा हूँ एक्स टी का ग्राफ बनाओ, तो दैट केस क्या करोगे, एक्स टी का अगर बनाना है तो दैट केस इसका एक ग्राफ को रहने दो, एक दूसरा ऐसे बना दो इसी को उठा के, और इसी को नीचे करके एक तीसरा ऐसे बना दो, दैट्स इट। इसलिए एस वाले जितने भी ग्राफ्स, अच्छा चलो ठीक है, मान लो कल को तुमको बनाना है एस वी ग्राफ, सपोज सपोज तुमको मैं बोल देता हूँ एस वी ग्राफ बनाओ, दैट्स इट। और सपोज तुम्हारा ग्राफ ऐसे हो गया, सपोज लाइक दिस, कुछ ऐसे एस वी ग्राफ। अब मैं तुमको कहता हूं नहीं मुझे ना एक्स वी ग्राफ बनाना, ओके क्या करोगे, एक ऐसे बना दो और एक ऐसे बना दो ऊपर नीचे, एस वाले ग्राफ अब एक्स वी का ग्राफ बन जाएगा। तो देयरफॉर बाउंसिंग बॉल या इवन लास्ट में देखा होगा, इट वॉज द एंड ऑफ द डिस्कशन, शुरू में देखा होगा मैं ज्यादा एक्स वाले ग्राफ को फोकस कर रहा था, कंसेप्ट थोड़ा सा नया था, तुम लोगों ने हो सकता है कि 9th 10th में नहीं किया, आई डोंट, इसलिए मैंने शुरू शुरू में थोड़ा सा उसको एम्फेसाइज किया था। बाद में मैं समझ गया था कि देखो एक्स वाले ग्राफ के लिए कोई नया सोच तो चाहिए नहीं, तुमको सिर्फ डिस्प्लेसमेंट वाले ग्राफ बनाना है उसके कॉरेस्पॉन्ड। अगर एक्स वी ग्राफ बनाना है तो एक्चुअली तुमको बनाना है एस वी ग्राफ, और उसके बाद ऊपर नीचे या दाएं बाएं डिपेंडिंग ऑन कि एक्स को किस तरफ लिया गया जो है आराम से बन जाता है तीनों ग्राफ। तो देखो बाउंसिंग बॉल में भी ऐसे ही करना, पहले एस वाला ग्राफ बना लो। अगर मैं तुमसे पूछ रहा हूँ एक्स और सपोज स्पीड का ग्राफ, एक्स और एल डॉट यानी स्पीड का ग्राफ सपोज मैंने पूछा, तो क्या करोगे, एस और एल डॉट का ग्राफ बना लो पहले, यानी डिस्प्लेसमेंट और स्पीड का ग्राफ बना लो, और फिर ऊपर नीचे या दाएं बाएं कर लो डिपेंडिंग ऑन की कौन से एक्सिस पे एस या एक्स प्लॉटेड, ठीक है, और उसी का कार्बन कॉपी। तो देयरफॉर मैंने उसको एम्फसाइज किया नहीं था, बट आई थिंक इफ यू हैव डन द डिस्प्लेसमेंट ग्राफ तो समझ लो कि तुमने पोजीशन की भी ग्राफ समझ लो कि बना दी, तो डोंट वरी ऑन दैट। चलो लेट्स स्टार्ट। इस केस में सबसे पहले तो इसका एरिया है ना, इसके फिर इसका एरिया और फिर इसका एरिया, तो इसके एरिया निकालने के लिए ये वाला पॉइंट चाहिए, तो वो पॉइंट जो है तुम्हारा जो है सिमिलर ट्रायंगल से आ जाएगा, तो ये हो गया। अब यहां से यहां 12 सेकेंड, ये 5 है 50 है और ये 10 है, यानी 5:1, तो ये जो दो ट्राइंगल हो गए सिमिलर होगा, तो ये 5:1। अब यहाँ पे जो टाइम है वो 12 सेकेंड, उसको भी 5:1 में तोड़ना पड़ेगा, तो देयरफॉर ये जो पॉइंट है ये हो जाएगा 20 सेकेंड्स, ठीक है ना, बिल्कुल सिमिलर ट्राइंगल से निकाल, तो देयरफॉर ये हो जाएगा हाफ, तो यानी टोटल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा इक्वल टू, ठीक है ना, के टोटल डिस्प्लेसमेंट मुझे नहीं चाहिए, ध्यान रखना, क्यों, क्योंकि मुझे पूछा गया है एवरेज स्पीड, एवरेज वेलोसिटी नहीं पूछा गया, और एवरेज वेलोसिटी होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, सिमिलरली एवरेज स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम, तो उसका भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, दैट विल टेक केयर ऑफ लेटर ऑन, पहले इसको खत्म करें। तो इसका एरिया हो गया हाफ सम ऑफ पैरेलल साइड्स 20+50 इनटू डिस्टेंस बिटवीन द पैरेलल साइड्स प्लस इस ट्राइंगल का एरिया हाफ
इंटू टेन इंटू फिफ्टी जगह है, ठीक है। अगर डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो ये हो जाएगा माइनस, है ना। यह एक काम करो, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस एक साथ निकालो, एस हो गया डिस्प्लेसमेंट, एल हो गया डिस्टेंस, ठीक है। तो क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट के लिए माइनस और डिस्टेंस के लिए प्लस। तो डिस्प्लेसमेंट के लिए माइनस, डिस्प्लेसमेंट के लिए प्लस, क्योंकि यहाँ पे वेलोसिटी का डायरेक्शन पलट गया, वेलोसिटी नेगेटिव हो चुका है, यानी वो वापस आ रहा है थोड़ी देर के लिए, ज्यादा नहीं, दो सेकंड के लिए। तो वो हो जाएगा, तो देयरफॉर प्लस हाफ इनटू बेस इनटू टू इनटू अल्टीट्यूड दैट इज 10, ठीक है। तो अब इसका कैलकुलेशन कर लो, तो क्या आएगा, 70 बटा 2 35 350 प्लस 500 बटा 2 250 प्लस माइनस, प्लस माइनस 10, तो 600 है ना, 600 प्लस माइनस दिस, यानी हो गया सॉरी प्लस माइनस नहीं माइनस दिस, ठीक है ना, ये तो 600 हो गया माइनस दिस, यानी 590 और 610। तो देयरफॉर वी एवरेज विल बी 590 बाय 22 है ना, बाय सेकंड। और अगर एल डॉट एवरेज चाहिए यानी स्पीड एवरेज चाहिए तो क्या होगा, 610 बटा 22। आई एम श्योर जो है कैलकुलेशन सब लोगों ने यही दिया है, हाँ बिल्कुल यही दिया है, और 600 ओके, यशु थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, अब बाकी इनको अगर सिंप्लीफाई करना चाहते हो तो कर ही सकते हो ऑब्वियसली। तो ये हो जाएगा जो है तुम्हारा 245 है ना बाय 11 कॉमा जो है 305 बाय सॉरी 290 305। तो ये तो आंसर है, ये एवरेज वेलोसिटी का, वो एवरेज स्पीड का। तो उसके बाद कुछ लोगों ने इसको सिंप्लीफाई भी किया है, तो मोस्टली पीपल हैव गॉट द राइट आंसर। वेल देव नहीं, सही नहीं है देव, ठीक है। बाद में कुछ लोगों ने, बाद में कुछ लोगों ने जो है आंसर थोड़ा, एक दो लोगों ने गलत किया, बाकी तो मोस्टली सबने सही कर दिया, ठीक है ना, मोस्टली पीपल हैव गॉट इट राइट। आई मीन तो दैट्स द आंसर, एक 295 पे 11 और एक हो गया 305 अपॉन 11, ठीक है। सर बोलो सर, अगर हम सिमिलैरिटी ना लगाएं, मतलब उस टाइम पे मेरे को स्ट्राइक नहीं किया, तो सर हम सीधा बोला सकते हैं, मतलब उस वाले ट्रायंगल का वो निकालने के लिए कि कितने टाइम में करा है, तो u = 50 v = 0 और ऐसे चलेगा। सर उससे आंसर नहीं आ रहा ना सर। हाँ आएगा, क्यों नहीं आएगा, वो एक्चुअली पता क्या ना, इसका अलग एनालाइज करना पड़ेगा, इसका अलग एनालाइज करना पड़ेगा, और हमारे पास जितने भी इक्वेशंस है ना, वी इक्वल टू प्लस 80 एस इक्वल टू प्लस हाफ टी स्क्वायर वी स्क्वायर यूज़ प्लस 2s और एस ने तो यू प्लस ए बाय 2 टू 2n माइनस 1, मैं ज्यादा जल्दी तो नहीं बोल दिया। ये सारे ध्यान रखना, डिस्प्लेसमेंट देता है, डिस्टेंस इक्वेशन नहीं है, डिस्टेंस का इक्वेशन हमारे पास है नहीं, डिस्टेंस का इक्वेशन हमें डिस्प्लेसमेंट को देख के समझ बुझ के करना पड़ता है, दैट्स राइट, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। ओके सर, ठीक है। तो जैसे अगर मान लो तुमको एवरेज वेलोसिटी निकालना है, तो एक काम करना, इस पार्ट को अलग से इक्वेशन से कर लो और इस पार्ट को अलग से इक्वेशन से कर लो, इक्वेशन अलग यूज करने पड़ेंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ का एक्सेलरेशन अलग पॉजिटिव है और यहाँ का एक्सेलरेशन अलग नेगेटिव है, तो ये वाला हिस्सा अलग करो, ये वाला हिस्सा अलग करो और फिर डिस्प्लेसमेंट को जोड़ के एवरेज वेलोसिटी निकालो, तो इक्वेशन से भी सॉल्व हो जाए, ऐसे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इक्वेशन से एवरेज स्पीड नहीं आ पाएगा, क्योंकि डिस्टेंस का इक्वेशन ही नहीं हमारे पास, उससे भी आंसर आएंगे और डेफिनेटली आएंगे, ठीक है, ट्राई करके देख लो, इनकेस अटकता है तो बता देना, वैसे and that is like this, this time the graph is different in this sense that ये 80 graph है, ठीक है ना, और मान लो acceleration जो है
इनिशियल वेलोसिटी दे रखा है, ठीक है ना, और ये सपोज है 10 सेकेंड्स, ये 15 और ये सपोज है 25, राइट। इनिशियल वेलोसिटी दे रखा है एज इक्वल टू सपोज 12 मीटर पर सेकेंड, ये दे रखा है। To find out the average speed and velocity, find average speed in 25 seconds. ठीक है, ये -4 है for 10 seconds, फिर 10 से 15 second तक कोई acceleration नहीं, और फिर 15 से 25 तक acceleration 20, और सब constant है, ये भी constant acceleration, ये भी कांस्टेंट एक्सेलरेशन, ये भी कांस्टेंट एक्सेलरेशन, लेकिन अलग अलग टाइम जोन्स में अलग अलग वैल्यूज है, ठीक है। प्लीज गो अहेड, फाइंड आउट द एवरेज स्पीड, जल्दी करो। इन द मीन वाइल फिर मैं फिक्स अटेंडेंस पे लग जाता हूं, और कौन हो गए थे, ओके, इसके भी आंसर आ चुके हैं कुछ कुछ, चलो गुड, वेट प्रॉम्प्ट आंसर आ गए। मैं अगर इसका कॉरेस्पॉन्डिंग वीटी ग्राफ बनाऊंगा तो दैट कुड बी वन अप्रोच, आई एम नॉट सेइंग दिस इज द ओनली अप्रोच, बट दैट कुड बी वन अप्रोच। कुछ लोग अगर चाहते हैं कि नहीं मैं तो इसको इक्वेशंस ऑफ मोशन से सिंप्लीफाई करके एंड पार्ट बाय पार्ट करके, इक्वेशन ऑफ मोशन में एक ही प्रॉब्लम है कि इज दैट यू विल डिवाइड विद थ्री पार्ट्स एंड एवरी पार्ट विल हैव इट्स ओन इक्वेशन एंड सो ऑन, सो लाइक आई डोंट नो, दैट इज ऑल्सो ओके, ऐसा कोई मना नहीं, बट मैं इसको तो वीटी ग्राफ से ही कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये वी, ये टी, इनिशियल वेलोसिटी एज यूजुअल क्या दे रखा है 12, तो देखते हो क्या 12, ठीक है, क्योंकि एक्सेलरेशन -4 है और 5 सेकेंड तक जा रहा है, सॉरी 10 सेकेंड तक जा रहा है ना, यानी -40, तो ऐसे करके यहां तक जाएगा ब्लास्ट, है ना, देख लो अच्छे से, ओके, ये हो गया -28, फिर थोड़ी देर 28 पे फिक्स रहेगा, -28 पे, इजंट इट, 5 सेकेंड, ये 10 सेकेंड हो गया, ये 15 सेकेंड हो गया, और फिर यहां से वेलोसिटी बढ़ेगा 20 पे, और वो भी जो है 10 सेकंड है ना, यानी 200 बढ़ेगा, है ना, 20 इनटू 10 200, यानी हो जाएगा दिस काइंड ऑफ,
Therefore, एक ट्रेपीजियम, एक छोटा ट्राइंगल और एक बड़ा ट्राइंगल, ये तीन एरियाज जो है हमें निकालने है ना, दैट्स द केस। हाँ, इसका वैल्यू भी है, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, ये माइनस 28 और कितने देर के लिए, 20 और 10 सेकंड, 200 बढ़ेगा, 200 में से 28 कम कर दे, 172 हो जाएगा, 172। तो दीज आर डिफरेंट वैल्यूज हमें, और अगर बीच वाले वैल्यूज चाहिए तो वो निकल जाएंगे, क्योंकि यू माइनस यू 12 है, ये हो गया, तो यानी 3 सेकंड, ठीक है ना, 3 सेकंड बाद, जब यू 12 है माइनस 4, तो 3 सेकंड बाद 0 होगा, और इसका जो है माइनस 28 और 20 का एक्सेलरेशन है, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन होता है ना, तो दिस विल बिकम एक्चुअली व्हाट, 20 28 यानी 1.4, सो दिस विल बी 16.4 सेकंड। मैंने थोड़ा सा वैल्यूज थोड़ा ठीक ठाक सोच के नहीं दिया था, दैट्स व्हाई देयर इज अ लिटिल ऑफ एक्स्ट्रा कैलकुलेशन, पर चलो कोई बात नहीं, एटलीस्ट वी हैव द वे हम, यानी जो एल हो जाएगा या एस कॉमा एल, 28 कैसे आया है अभी तक सर, -28 कैसे आया है, -28 अच्छा अच्छा ये हो रहा है ना, ठीक है। तो देखो अगर मैं इस पॉइंट पे वेलोसिटी देखता हूँ 10 सेकंड बाद, है ना, तो हो गया v इज इक्वल टू, यहीं पे लिखता हूँ v इज इक्वल टू u, u तो दे रखा है 12, है ना, प्लस a, a तो दे रखा है -4 इनटू t, तो 10 सेकंड बाद चाहिए, तो दैट्स इक्वल टू 12 माइनस 40 इज इक्वल टू -20, ठीक है ना। Yeah. अब जो S और L होगा तो वो तो एरिया एड और प्लस माइनस करना है ना, तो ये प्लस हो जाएगा, तो हाफ इंटू 3 इंटू 12, फिर माइनस प्लस, अगर डिस्प्लेसमेंट निकालोगे तो माइनस, डिस्टेंस निकालोगे तो एक प्लस आ जाएगा, और कितना आएगा ना, इधर हो गया 1.4, इधर 5 और इधर हो गया 7 5 12 और 1.4, तो यानी याद आएगा 13.4 प्लस हाफ इनटू 13.4 प्लस, ये 13.4 और ये हो गया जो है तुम्हारा 5 सेकंड, है ना, प्लस 5 इनटू हाइट इसका क्या 28, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया इस पोर्शन का पूरा ट्रेपेजियम पे इकट्ठे निकाल लिए, प्लस ये माइनस प्लस वाला एवरेज वेलोसिटी एवरेज स्पीड पे थोड़ा अंतर होगा, प्लस ये हो जाएगा 25 में से 16.4 माइनस करो, है ना, तो 8.6 यानी हाफ इनटू 172 इनटू 8.6, तो ये पोर्शन देख लो जस्ट, है ना, दैट बिकम्स द डिस्प्लेसमेंट ऑफ वेलोसिटी। तो अगर v एवरेज पूछा है तो डिस्प्लेसमेंट बाय 25, और अगर l डॉट एवरेज पूछा है दैट इज डिस्टेंस बाय 25, ठीक है, एक बार ना मिला लो, मोर इंपोर्टेंट देन द आंसर, जस्ट लुक एट द वे इट हैज बीन सॉल्वड और जैसे जैसे वैल्यूज निकाल, देखो अभी मैंने तो ऐसे ही कुछ कुछ उठा के डाल दिया, जो भी मर्जी वैल्यूज आए, एग्जाम में क्या होता है थोड़ा सोच समझ के देंगे, अब जैसे इसमें थोड़ा वैल्यूज अच्छा से नहीं है तो मैंने भी इतना सोचा नहीं, मैंने बोले चलो क्वेश्चन ही तो है, कांसेप्ट ही तो है, दो मिनट करो कोई बात, बट अगर मान लो एग्जाम में होता तो दे विल गिव यू वैल्यू सो दैट जैसे ये 28 आया तो ये 20 होता, थोड़ा सा कैलकुलेशन आसान होता, अगर ये 16.4 के जगह मान लो 20 होता तो कैलकुलेशन आसान होता, तो दे विल गिव क्वेश्चन अकॉर्डिंगली, वो पूरा सेट करके देंगे, है ना, आजकल उस तरीके से यू नो बेकार के कैलकुलेशन आते नहीं, आजकल ना नॉर्म टेबल का सपोर्ट होता है ना कोई कैलकुलेटर अलाउड होता है, सो देखो दे ऑल्सो थिंक बिफोर गिविंग अ सर्टेन क्वेश्चन इन अ सर्टेन वे, so that the values are not so bad, ठीक है, जैसे मैंने दिया तो थोड़ा सा values उत्पटन से ही दिया, but anyway I hope you got a feel कि exactly करना है, कुछ कुछ तो solve हो जाएगा आराम से, बाकी थोड़ा सा calculation है, so that might take a little bit of time, but I think that's okay, इतना तो समझ में आ गया होगा, ठीक है, अब इसमें कई सारे answers आए हुए देख रहा हूँ मैं, I don't know which one is correct or wrong, but you will understand yourself which one is correct or wrong, so please analyze yourself, अभी तक मैंने कोई calculation तो किया नहीं, तो इसको एक बार देख लो, ये part of speech, ठीक है ना, इसमें देखो अगर कोई डाउट है तो वी कैन डिस्कस, अदरवाइज आई थिंक वी आर ऑलरेडी थ्रू द क्वेश्चन, ये पहले ग्राफ हो गया है ना, और ग्राफ के बेसिस पे फिर इसका कैलकुलेशन देख लो,
इज दैट ओके? कोई क्वेरी है इसमें? नहीं है तो इन दैट केस मैं अब कुछ स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछूंगा, एंड दैट इज सपोज आई गिव अ स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन लाइक दिस, कि मान लो मैं पहली बार कॉलेज जा रहा हूं, कहीं भी जा सकता हूं, गिवन एग्जांपल है, मैं पहली बार कॉलेज जा रहा हूं और मैं ट्रेन से जा रहा हूं, ठीक है, डिस्टेंस फ्रॉम माई होम टू कॉलेज इज सपोज गिवन एज 20 किलोमीटर्स, कितना डिस्टेंस है 20 किलोमीटर्स, ट्रेन देखा होगा और बस ट्रक स्कूटर सबके ना अलग अलग पिकअप होता है, मेट्रो सबके अलग अलग, हवाई जहाज सबके अलग अलग पिकअप होता है, व्हाट मीन पिकअप, पिकअप मीन्स द टाइम टेकन फॉर द स्पीड टू बिकम हायर एंड हायर एंड हायर, समटाइम्स इवन द मैक्सिमम आल्सो, तो पिकअप होता है गिव्स अस एन आइडिया कि स्पीड जीरो से कितना जल्दी मैं उसको बढ़ा सकता हूं। तो देखो स्कूटर और वो सब जो व्हीकल्स होते हैं हल्के वाले, दे आर द पिकअप इज मच स्ट्रॉन्गर, इवन कार्स वगैरह में भी स्ट्रॉन्गर होता है, बस में भी बुरा नहीं होता है, इट्स ऑल्सो प्रीटी डिसेंट, आई मीन फ्रॉम जीरो टू देयर मैक्सिमम स्पीड इट कैन यू नो हैपन जस्ट फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड और मे बी सेकेंड, लेकिन ट्रेन में ऐसे नहीं होता, ट्रेन में थोड़ा आराम से होता है बिकॉज द ट्रेन हैज टू हॉल या ओवरहॉल या पुल अ लार्ज नंबर ऑफ कोचेस, ठीक है। इस कंटेक्स्ट में मैं एक सवाल, थोड़ा सा सवाल पूछूंगा, थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है, एक बार जरा देखो, जब ट्रेन स्टेशन में खड़ा होता है, ठीक है ना, थोड़ा ध्यान से सुनना क्वेश्चन, जब ट्रेन स्टेशन में खड़ा होता है और ट्रेन को स्टार्ट करना होता है, कई बार डिपेंड करता है ऊपर सिचुएशन के ऊपर, बट खास करके मालगाड़ी में यानी जो गुड्स ट्रेन होता है उसमें हर बार होता है, कई बार पैसेंजर ट्रेन में उतना जरूरत नहीं होता तो लाइक मैनेज हो जाता है, बट देन कई बार देखने एक चीज होता है एंड दैट इज ट्रेन का इंजन फ्रंट में होता है ना, वो क्या करता है इंजन, थोड़ा सा जो है हल्का सा एक पीछे की तरफ पुश करता है, पहले ध्यान से सुनना, ट्रेन को पुल करने के पहले हल्का सा पीछे पुश कर देते और फिर उसको आगे ले जाते। अब वो हल्का सा पीछे पुश करने का रीजन क्या है, कोई अटेम्प्ट करना चाहेंगे? यानी ट्रेन को स्टार्ट करने के पहले इंजन वाला जो वो है वो क्या करता है, हल्का सा पीछे पुश कर देते हैं फिर आगे ले जाते, व्हाट इज द रीजन, एनीबडी वुड लाइक टू गो गेस? ओके, ध्रुव सेज रिएक्शन फोर्स बाय द ग्राउंड, वेल दैट इज नॉट द रीजन, कुछ और कोशिश करो कि ट्रेन का इंजन क्यों पहले थोड़ा सा पीछे करता है फिर ऐसे। अर्नव सेज जर्क फ्रॉम पिकअप विल नॉट डैमेज द गुड्स, नो। जसराज सेज मोशन में पावर कम लगानी पड़ती है, नहीं जसराज, दिस अ लिटिल डिफरेंट काइंड ऑफ अ पॉइंट, बट आई वुड लाइक टू नो कि ऐसे क्यों लगा। जसराज कैन यू एक्सप्लेन आल्सो योर पॉइंट, देव ने बोला कि न्यूटन का थर्ड लॉ लगा दो, अरे थर्ड लॉ मैं लगाऊंगा तो मुझे क्या मिले, कुछ आउटपुट भी बताओ। ओम पाठक सेज इंजन का रिएक्शन फोर्स, इंजन का रिएक्शन फोर्स का मतलब क्या हुआ, दिस इज अ लिटिल डिफ्यूज्ड आंसर, कि फिर मुझे उसके बेस पे कंक्लूड करना पड़ेगा व्हाट डू मीन, योर आंसर शुड बी क्लियर बाय योरसेल्फ, है ना। सोम से सर आप ही बता दो, मैं चाहता हूं ये तो रिएक्शन तो आए ठीक ठाक। ओके, आर्यन सेज टू हैव सम इनिशियल वेलोसिटी, बेटे कुछ भी कर लो ट्रेन के स्टार्टिंग का इनिशियल वेलोसिटी जीरो के अलावा क्या ऑप्शन है ना, इसलिए टू हैव सम इनिशियल वेलोसिटी इज नॉट द राइट आंसर। ओके, आदित्य सेज कोचेस प्रोवाइड फॉरवर्ड रिएक्शन फोर्स, तो वो तो फिर फॉरवर्ड बैकवर्ड वो तो हमेशा ही होगा, ठीक है ना। अच्छा सुन लो, दिस इज नॉट द रीजन, रीजन इज समथिंग एल्स, रीजन इज दैट कैंसल फ्रिक्शन। श्रेयसी सेज फॉर इनर्शिया, इनर्शिया तो बता दिया, इनर्शिया का क्या हेल्प है इसमें, क्या रोल है इसमें, है ना, उसको कैसे हेल्प करता है, दैट इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलो ठीक है, एनीवे लेट मी पुट द डिस्कशन असाइड और अदर पुट इट डाउन रादर फाइनली। देखो सुन लो, होता क्या है कि ट्रेन के कोचेस को अगर ऐड करोगे ना, टोटल मास बहुत ह्यूज होता है, तो अगर ट्रेन के इंजन को इकट्ठे, इतने भारी ट्रेन को इकट्ठे एकदम से स्टार्ट कराना होता है तो थोड़ा टफ होता है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना एक एक पॉइंट, ये हो गया पहला पॉइंट।
दूसरा पॉइंट, ट्रेन के जो जॉइंट्स होते हैं ना वो ऐसे रिजिड जॉइंट्स नहीं होता, वो थोड़ा लूज होता है ऐसे ऐसे ऐसे, यानी थोड़ा सा उनके बीच में मार्जिन रहता है, गैप रहता है। तो जब ट्रेन को पुल करते हैं तो वो गैप खत्म हो जाता है, बिल्कुल ऐसे रहता है। लेकिन अगर मान लो स्टेशन में खड़े हैं तो ऐसे भी हो सकता है, कोई दिक्कत, यानी थोड़ा सा आगे पीछे करके तुम जॉइंट जो होता है ना दो कोचेस के बीच का जॉइंट, उसको थोड़ा सा ऐसे आगे पीछे कर सकते हो, तो यानी थोड़ा मार्जिन। अब इस मार्जिन का फायदा होता उठाता है इंजन। कैसे? इंजन क्या करता है, हल्का सा पुश कर देता है अपने नियरेस्ट कोच जो अपने साथ बगल में, तो उससे क्या होता है ना सारे कोच, यानी क्या हो गया, सारे कोचेस थोड़े थोड़े कंप्रेस हो गए, यानी उनके जो जॉइंट्स है वो अब थोड़ा लूज हो गए, ठीक है ना। देखो ये होता है फार्देस्ट डिस्टेंस बिटवीन टू कोचेस, ये होता है नियरेस्ट डिस्टेंस बिटवीन टू कोचेस, ये दो सिचुएशन है, फार्देस्ट डिस्टेंस जब टाइट हो गया एकदम और नियरेस्ट डिस्टेंस जब लूज है ना। तो ट्रेन ने क्या किया, इंजन ने क्या किया, कोचेस को थोड़ा सा पीछे कर दिया, यानी कोचेस जैसे ये लास्ट कोच अगर है, लास्ट जो बोगी है वो है सपोज, और ये फर्स्ट कोच है, तो इसके बगल में इंजन है, तो इंजन ने इसको धक्का मारा था थोड़ा सा, तो इसमें ऐसे से करते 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 सारे कोचेस नियर बाय आ गए। नियर बाय आने का मतलब होता है कि सारे जॉइंट्स लूज हो गए, अब टाइट नहीं, अब लूज हो गए, क्योंकि कम कर दिया स्पेसिंग। इससे क्या होगा, जब इंजन स्टार्ट करेंगे तो इंजन को इफेक्टिवली, ध्यान से सुनना, ये थर्ड पॉइंट है, तो इंजन को इफेक्टिवली सिर्फ फर्स्ट कोच को पुल करना पड़ता है, ना कि एंटायर ट्रेन। क्यों? क्योंकि अभी तो फर्स्ट और सेकंड कोच के बीच में जो जॉइंट है वो तो लूज है, तो अगर वो टाइटली होता तो इन दैट केस क्या होता, जब फर्स्ट को खींचोगे तो सेकंड भी आ जाए, लेकिन क्योंकि लूज है तो फर्स्ट को पुल करो, ये देखो फर्स्ट को पुल कर रहा हूं, अभी भी देखो सेकंड इन्वॉल्व नहीं हुआ, देखो पुल हो गया थोड़ा सा, अब जाके सेकंड इन्वॉल्व होगा, यानी ऑलरेडी थोड़ा सा मोमेंटम गेन हो चुका है, अब सेकेंड इन्वॉल्व होगा, बस समझ रहे हो। तो इससे क्या हुआ ना, फर्स्ट को अकेले पुल करना आसान होता है, फिर अब जब एंगेज होगा सेकंड के साथ, अब सिर्फ फर्स्ट और सेकंड को पुल करेंगे, वो भी एक इनिशियल मूवर्स एडवांटेज हो गया, कि वो जो थोड़ा सा इनिशियल वेलोसिटी बन चुका है, तो उससे क्या होता है ना जर्क लगता है सेकंड को अकेले, तो उससे सेकंड का भी मूवमेंट जो है थोड़ा सा रिलेटिवली आसान होता है। तो ऐसे करते क्या क्या होता है, धीरे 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 एक एक करते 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 कोच एंगेज होता जाता है, और उससे क्या होता है कि जो इनिशियल वेलोसिटी है बाकी कोचेस की, वो इन द फॉर्म ऑफ अ जर्क उस पर्टिकुलर कोच पे चला जाता है या ट्रांसमिट हो जाता है, जिससे कि उसका इनिशियल मूवमेंट थोड़ा सा इजियर हो जाता है। यानी द ट्रेन इंजन इज नॉट हैविंग टू पुल द एंटायर ट्रेन इन वन गो, इट इज पुलिंग वन कोच एट अ टाइम, एंड दैट मेक्स द प्रोसेस स्लाइटली इजियर, स्पेशली जो गुड्स ट्रेन होता है। अब देखना अगले बार जब प्लेटफॉर्म में खड़े होंगे तो एक गुड्स ट्रेन को ऑब्जर्व करना जो खड़ा है, देखना गुड्स ट्रेन जब स्टार्ट करता है उसके पहले देखना खड़ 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 कुछ आवाज आएगा थोड़ी देर के लिए, फिर देखना दो चार पांच सेकंड का गैप होगा, कुछ नहीं, फिर देखना गुड्स ट्रेन स्टार्ट करता है, वो खड़ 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 आवाज किस लिए है ना, इंजन ने क्या किया, पहले कोच को धक्का मार दिया पीछे की तरफ, या अगर इंजन इस तरफ है तो पहले कोच को इधर पीछे की तरफ धक्का मार दिया, पहले कोच में तो जिसमें पूरा सामान भरा हुआ, अब वो कोच दूसरे तीसरे चौथे इस तरीके से, और वो थोड़ा लगेज जो ट्रेन होते हैं थोड़ा भारी भी होते हैं, तो एंगेजमेंट में आवाज आता है, खड़ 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 आवाज आता है, और देखना आवाज पूरा पीछे तक जाता है, और अगर खड़े हो गए और ऑब्जर्व करोगे तो देखना तुमको पता चलेगा कि हाँ आवाज जो है पीछे पीछे से आ रही है। मेरे अब सारे कोचेस टाइट हो गए, टाइट हो गए मतलब उनके जॉइंट्स लूज हो गए इंटरेस्टिंग, है ना, क्योंकि दोनों ने स्पेस कम कर दिया, एंड देन दैट्स व्हाट हैपेंस। आई होप यू गॉट द पॉइंट नाउ। चलो, देयर इज अ लॉन्ग एक्सप्लेनेशन बाय अर्नव आल्सो, मैं बाद में देख लूंगा। एरियन सेज की इनर्शिया तो अपोज करेगा, देखो इनर्शिया अपोज करेगा, लेकिन अगर पूरे ट्रेन का इनर्शिया इकट्ठे हैंडल करना पड़ता है इंजन को, स्टफ ऐसे में क्या हो रहा है, एक ही कोच का इनर्शिया को अपोज करके मूव कराना, फिर उसके बाद अगले वाले को मूव कराना, उसके बाद अगले वाले को, यानी एक एक करके एंगेज होता जा, ठीक है ना। तो अगले बार जब स्टेशन में जाओगे ट्रेन में तो देखना, अगर कोई गुड्स ट्रेन खड़ा है तो देखना जब वो स्टार्ट करेगा उसके ठीक कुछ सेकेंड पहले देखना कोई खड़ंग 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 वाला आवाज आता है, जो मेटेलिक साउंड होता है, कि उसने पीछे की तरफ धक्का मारा है तो सारे कोचेस में वो आवाज निकलता है, ठीक है। चलो एनीवे, तो मेरा क्वेश्चन सुनो, घर से जाना है कॉलेज, 20 किलोमीटर का डिस्टेंस है, एंड द इंजन, एज आई सेड, इंजन एकदम मिराकुलसली स्पीड नहीं बढ़ा सकता लाइक अ स्कूटर और अ बस, तो स्लोली होता है। सपोज द मैक्सिमम चेंज इन स्पीड ऑफ ट्रेन इज इक्वल टू सपोज 1 मीटर पर सेकेंड, है ना,
every second. Find earliest, the shortest time, to reach the college. सबसे कम टाइम पे अगर कॉलेज पहुंचना है ना, सबसे कम टाइम पे अगर कॉलेज पहुंचना है तो वो टाइम कितना होगा? दैट इज अ क्वेश्चन. अच्छा बाय द वे, पिछले क्वेश्चन का तो मैंने सॉल्व तो किया नहीं, तो पिछले क्वेश्चन का यही वाला सोल्यूशन जिसने किया था उसका एक आंसर चॉइस दे दो, मे बी आई विल जस्ट पुट इट डाउन फॉर अदर्स टू वेरीफाई. देहा वाज आस्क यू व्हाट डू यू मीन बाय मैक्सिमम चेंज इन स्पीड. ना देखो, ट्रेन का जब ट्रेन को पुल कर रहा है ना, तो ट्रेन का स्पीड धीरे धीरे चेंज होगा, लेकिन स्कूटर जैसा नहीं है कि एकदम से धुरुरुरु चेंज हो गया ना, वो नहीं हो पाए. ट्रेन का स्पीड देखना धीरे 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 बढ़ता, तो एवरी सेकेंड द मैक्सिमम चेंज, क्योंकि ट्रेन तो एक इंजन तो कोच को पुल कर रहा, तो द मैक्सिमम चेंज इन स्पीड दैट कैन हैपन विद दिस ट्रेन गिवन इज 1 मीटर पर सेकेंड. ये गिवन, ठीक है. तो तुमको बताना है कि अर्लीस्ट टाइम पे अगर कॉलेज पहुंचना है तो वो टाइम क्या होगा. कॉलेज का डिस्टेंस दे रखा 20 किलोमीटर घर से कॉलेज. ध्रुव ने तुरंत आंसर दे दिया, दैट इज 200 सेकेंड्स. 200 सेकेंड इज द आंसर गिवन बाय ध्रुव. ओके ठीक है, ऋषभ ने भी 200 सेकेंड दे दिया. ओके आदित्य माथुर इज गिवन 200√2. अंडररूट कर लो तो आ गया इक्वल टू 200 सेकेंड. लेकिन ये मेथड जो है ना, ये सही नहीं होगा. अब तुमने इसको काट क्यों दिया? काट इसलिए दिया क्योंकि तुमने तो एक्सेलेरेटर लगा दिया, ट्रेन चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, वेलोसिटी बढ़ता जा रहा है, ऑल फाइन. लेकिन ये बताओ कि तुम उतरोगे कैसे कॉलेज में, या ट्रेन का स्पीड बढ़ते जाए कोई बात नहीं, जब स्टेशन पार कर रहा होगा तो मैं बस वहां से कूद जाऊंगा, फिर देखा जाएगा. तो ऐसा तो नहीं ना. तो देखो द क्वेश्चन इज वेरी क्लियर. You have to reach the college. Reach the college का मतलब ये होता है कि तुमको ट्रेन का स्पीड बढ़ाना भी है और ट्रेन का स्पीड घटाना भी है. क्योंकि मैक्सिमम बोल दिया 1 मीटर पर सेकेंड, चेंज इन स्पीड बोला, देखो ध्यान से, चेंज इन वेलोसिटी नहीं बोला, चेंज इन स्पीड बोला, यानी ब्रेक का और एक्सेलेरेटर का दोनों का 1 है. ठीक है, तो मैं इसलिए एक काम करता हूं, मैं इसको आधे टाइम में डिवाइड कर लेता हूं कि भाई 10 किलोमीटर ये और 10 किलोमीटर ये. अगर टोटल टाइम t लगता है तो ये हो जाएगा t/2, ये भी हो जाएगा t/2. अब मैं इक्वेशन लिखूंगा 20 ना लिख के, अब मैं इसको कर दूंगा 10,000, ठीक है, और t ना करके अब मैं इसको कर दूंगा t/2 का होल स्क्वायर. ये देखो, ठीक है, क्यों? क्योंकि 10 किलोमीटर t/2 टाइम पे जाएंगे तो उससे ज्यादा टी तो आ ही गया ना. यूमाइट सी कि आपने बाकी तो कंसिडर ही नहीं किया. जरूरत क्या है? दोनों तरफ 1 मीटर पर सेकेंड का बढ़ना और घटना, तो यानी आधा आधा हो जाएगा. तो यूमाइट सी कि अगर ये अलग अलग हुआ तो वो अगले दिन करेंगे, यानी अभी फिलहाल तो ये कर लिया है ना. तो यानी क्या हो गया, 10,000 × 8 यानी 200√2. अब ये करेक्ट हो गया, एंड दैट्स व्हाई दिस आंसर आई थिंक वाज गिवन बाय आदित्य माथुर, एंड दैट इज द राइट आंसर. So 200√2 seconds will be the correct answer. ठीक है ना? चलो आज इतना डिस्कस करते हैं. We will carry on in the next class. ठीक है ना? तो इसपे थोड़ा डिस्कशन बचा है क्योंकि आगे पीछे हो सकता है, मतलब in the sense कि acceleration कम, retardation ज़्यादा, या vice versa वगैरह हो सकता है. So we will take care of that also. But that's tomorrow, not today. In the meanwhile, look at the answer choices. Whether it's correct or wrong, or कोई correction में दिक्कत तो नहीं हुआ, या कोई mistake तो नहीं हुआ. Please point me that out so that it can be rectified. ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही.
गुड बाय, विल मीट अगेन टुमारो. क्रिश सेज दैट नहीं, जंप तो करना पड़ेगा. नहीं नहीं, जंप वाला नहीं बनेंगे भाई. चलो ओके, आज के लिए इतना ही. थैंक यू बेटे, बाय बाय. थैंक यू सर. ओके बेटे, बाय बाय. थैंक यू सर. थैंक यू एंड